भाई WHO ने भारत में 3 कप सिरप को बैन कर दिया। दरअसल कोल्ड्रिप, रेसिपी फ्रेस्टिया और रीलाइफ इन 3 कप सिरप पर रोक लगाने की सलाह दी है और इन दवाओं को श्रीसन फार्मास्यूटिकल, रेडनेक्स फार्मास्यूटिकल और सेप फार्मा ने बनाया था। रिपोर्ट में कहा गया है कि इन सिरप के कुछ बैच में डाइथिलीन ग्लाइकॉल सामान्य से अधिक मात्रा में जहरीला पाया गया और इन दवाओं में पाया गया केमिकल सीधा किडनी पर असर करता है और खासकर बच्चों में मौत का कारण बन सकता है। ऐसे ही 2022 में भी भारत में मेडेन फार्मास्यूटिकल की खांसी की दवाओं में खतरनाक मात्रा में रसायन पाए गए थे। गाम्बिया में 60 से अधिक बच्चों की और इंडोनेशिया में 20 से अधिक बच्चों की मौत हो गई थी। लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।